वेल दोस्तों, हमने इस कार्ड को खोल लिया है और अब इसका मसला चेक करेंगे। बजाय पहले तो मैं इसको डिटेल मल्टी की वजह से चेक करूँगा, बाद में इसको मदरबोर्ड से सप्लाई दे के चेक करेंगे। इसके अंदर फॉल्ट जो है अभी तक तो मुझे समझ में जहाँ तक आ रहा है उसकी ये भी इसके अंदर सप्लाई का फॉल्ट है। जो ये 5 वोल्ट रेगुलेटर है, इसके बाद इसका ये ड्राइवर है जिसको हम ड्राइवर कहते हैं, ड्राइवर आईसी। ये वो वाला ड्राइवर नहीं है जो कार्ड में डलता है ग्राफिक्स के लिए ड्राइवर, ये वो ड्राइवर नहीं है, ड्राइवर आईसी है, ये रेगुलेटर ही कहलाता है। अब यहाँ पे भी जो है कुछ मुझे मसला लग रहा है, जो अब मैं पावर दे के मैं इसको मदरबोर्ड में लगाऊंगा, पावर दे के इसको चेक करूंगा ताकि मसला कंफर्म हो जाएगा। इसके पावर मॉसफेट में तो कोई ख़राबी नज़र नहीं आ रही मुझे किसी किस्म की। ये पावर मोड सारे ओके हैं, ना तो कोई इसमें बीप आ रही है, शॉर्टेज कहीं पर भी नज़र नहीं आ रही। मतलब अब इसको हम चेक करेंगे, मदरबोर्ड में लगा के देखते हैं कहाँ तक पावर जनरेट हो रही है। ये हमने इसको मदरबोर्ड में लगा लिया, यहाँ तक इसकी पावर नहीं आ रही है, बिल्कुल भी सप्लाई इसकी यहाँ तक नहीं बन रही। और इसके ये ऐसी इसकी ख़राब है, ये ऐसी इसकी कंप्लीट ख़राब है। यहाँ से भी कुछ रेजिस्टेंस वैल्यू अपनी जो है 0 बता रही है। ये इसका पूरा सेक्शन, ये इसका बैक वाला सेक्शन पूरा इसका, ये सारे कम से कम 15-20 ऐसी हैं जो फॉल्टी हैं, जिसमें से करंट पास नहीं हो रहा है, रेगुलेट होने का काम नहीं कर रही है। वेल दोस्तों, उसको हमने मदरबोर्ड लगा लिया, अब उसको चेक करते हैं। 15 से 20 ऐसी इसमें रिप्लेस की है मैंने, ये चल जाएगा अभी चलना। फैन तो स्पिन हो गए, ये इसकी डिस्प्ले आ गई है, देख सकते हैं। अब हम उससे PUBG टेस्ट करते हैं और अल्ट्रा सेटिंग पे खेलेंगे।
number 1.